ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम डॉक्टर मुबारक अली है। मैं ईएनटी के शोबे से मुंसलिक हूँ। मैं एसोसिएट प्रोफेसर हूँ एक प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में, और वहाँ से 10 साल से मेरा टीचिंग का एक्सपीरियंस है। 20 साल मैं क्लिनिकल साइड पे काम कर रहा हूँ। मैंने एमबीबीएस के बाद डीएलओ, एमसीपीएस, एफसीपीएस और एफआरसीएस यूके से किया हुआ है। पाकिस्तान के बड़े बड़े हॉस्पिटल में और सऊदी अरब के अच्छे हॉस्पिटल में लाइक किंग फैसल मैंने काम किया हुआ है। आज मैं आपको ये बताना चाहता हूँ ईएनटी में जो डिफरेंट कंडीशंस हैं जिसके लिए सर्जरी की ज़रूरत नहीं है, वो हम कैसे मैनेज कर सकते हैं। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। सबसे कॉमन पेशेंट जो मेरे पास आते हैं वो खराटों के साथ आते हैं, जिससे हम स्नोरिंग करते हैं। उसकी मेन वजह एक तो वज़न में बहुत ज़्यादती और लाइफस्टाइल के चेंज होने की वजह से बेशुमार लोग इस बीमारी से मुब्तला हैं। स्नोरिंग के अंदर जो मेन प्रॉब्लम है, पेशेंट की याददाश्त कमज़ोर हो जाती है, वो ऊँघता है, गाड़ी नहीं ड्राइव कर सकता और उसका सांस बंद होने का ख़तरा होता है। साफ ज़ाहिर है हम पेशेंट को ये इनिशिएट करते हैं कि अपना वज़न कम करे, लेकिन रात को सोते वक्त हम उसे ये कहते हैं कि एक बेल्ट का इस्तेमाल करे ताकि वो सीधा ना सोके। ये बेल्ट मैंने स्पेशल बनवाई है, इसको वो लगा लेता है। इसके अंदर एक बॉल है जो उसको सीधा सोने से मना करता है, इससे उसकी लाइफ सेविंग हो जाती है। पेशेंट को एडवाइस हम करते हैं कि वो अपने हेड साइड को 30 डिग्री तक ले जाए ताकि उसके लंग्स पे जो स्टमक है उसका बोझ ना पड़े। मरीज़ के खराटों की जो वजूहत हैं उसमें सबसे बड़ी वजह जो है वो नाक का आगे वाला हिस्सा वो बंद हो जाता है, नैरो होता है, उसमें नेज़ल ग्रूव होता है। उसको मैनेज करने के लिए हमारे पास एक छोटा सा डिवाइस है, इसको हम स्नोरबैंड करते हैं, वो रात को लगाता है, या कुछ लोग रात को ब्रीथ साइड लगा लेते हैं। इससे उनका जो नाक का रास्ता खुल जाता है। लेटेस्ट स्टडीज़ में हमने देखा है कि जो लोग वेट कम करने में कामयाब हो जाते हैं उनको सर्जरी की ज़रूरत नहीं पड़ती। पाकिस्तान में नाक की एलर्जी बहुत ही कॉमन है। उसकी बेशुमार वजूहत हैं, जिसमें एलर्जन्स में पोलन्स, डैडर, हाउस माइट और दूसरी ऐसी माइक्रो चीज़ें हैं, फाइबर्स हैं, जाके एलर्जी पैदा करते हैं। नाक में मासेल होते हैं, ये एलर्जन उससे चिपक जाते हैं और बेशुमार केमिकल मीडियाज आते हैं जिससे नाक से पानी आता है और नाक बंद हो जाता है। एलर्जी का सबसे अच्छा ट्रीटमेंट अवॉइडेंस है। इसलिए जब लोग इस्लामाबाद में काम करते हैं, हम कहते हैं दूसरे शहर जैसे पिंडी में आकर सो जाते हैं, उनकी एलर्जी कम हो जाती है, या उनसे ये एडवाइस करते हैं कि मुल्तान वाले आके लाहौर में जॉब ले लें। लेकिन अब ये ज़रूरत बाकी नहीं रही। हमारे पास एक मशीन है जो आप कमरे में लगा देते हैं, इसको कहते हैं एयर प्योरीफायर। हम मरीज़ से कहते हैं ये परचेज़ करें और रात को लगा के सोएं तो बिल्कुल नाक में एलर्जी नहीं होती। इस मशीन के अंदर एक फ़िल्टर है, उसको हैपा फ़िल्टर कहते हैं। डे टाइम पे हम पेशेंट को एडवाइस करते हैं कि आप मास्क लगाएं जिसमें हैपा फ़िल्टर हो। हमने अभी जो स्टडी की है उसमें तकरीबन 99% पेशेंट ने ये कहा है कि वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हो गई है। ना नाक में इरिटेशन होती है, नाक में पानी आता है और ना सांस बंद होता है। हमारे इलाके में बच्चों में नाक बंद होने की शिकायत बहुत ज़्यादा है। जब बच्चों में नाक बंद हो जाता है वो सुनना भी कम हो जाता है उनका, क्योंकि यूस्टेशन ट्यूब जो कि कान से हलक को मिलाती है वो बंद हो जाती है। तो हमारे बुक्स में लिखा है कि 4 साल से 10 साल की उम्र को 90% बच्चों को ये प्रॉब्लम होता है, लेकिन खुद हल हो जाता है। लेकिन जिन बच्चों को सिक्रेटिव ओटाइटिस मीडिया हो जाता है, ब्लॉक या परमानेंट रहता है, उसके लिए जो ऑपरेशन एडवाइस किया जाता है उसको कहते हैं मेरिंगोटमी और ग्रोमट डालते हैं। ये महंगा ऑपरेशन है, इसकी कॉम्प्लिकेशन बहुत ज़्यादा होती हैं। तो हम बच्चों को असेस करते हैं ताकि ये हमें ऑपरेशन ना करना चाहे, और हमें एक डिवाइस है उसको कहते हैं ऑटोवेंट, ये हम बच्चों को दे देते हैं। वो नाक में रख के बैलून को फुलाते हैं, इन्फ्लेट करते हैं, फिर डिफ्लेट करते हैं,
एयर जो है वो कान में चली जाती है और बच्चे उसी वक्त कहते हैं जी हमारा कान खुल गया। तो ऐसे छोटे से कामों के लिए हमें जो बड़े बड़े ऑपरेशन हैं उनके करवाने की ज़रूरत नहीं है, ये डिवाइसेस हमारे पास अवेलेबल हैं। इसके लिए सम टाइम हमें बच्चों को नाक के कतरे जो एंटीहिस्टामिन भी देना पड़ते हैं, लेकिन वो टेम्परेरी होता है। वो जो डिवाइस है जिसे ऑटो वेंट भी कहते हैं, ये एक लंबे अरसे तक इस्तेमाल करने का कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरी बड़ी बात है कि जब बच्चे नाक से सांस नहीं लेते और मुंह से सांस लेते हैं तो उनका तालु ऊपर को चला जाता है और दांतों की अलाइनमेंट ख़राब हो जाती है। उस अलाइनमेंट को ठीक करवाने के लिए 16 साल की उम्र में 2-2.5 लाख रुपया खर्च करना पड़ता है। अगर वालिदैन ये ख्याल करें कि बच्चे स्नोर नहीं कर रहे, मुंह से सांस नहीं ले रहे, फ़ौरन डॉक्टर के पास आएँ, उनके नोज़ का एयर फ्लो वैल्यूएशन करें। और ये ऑटो वेंट इस्तेमाल करने से हमने देखा है कि बच्चों की नोज़ल ब्रीदिंग जो है वो स्टार्ट हो जाती है। और दांतों का जो प्रॉब्लम लेटर होता है, जिसके ब्रेसेस लगते हैं, जो 2-2.5 लाख से कम पे नहीं होता, वो बच्चों को बड़ी तकलीफ़ होती है। तो शुरू में 6 साल 7 साल का बच्चा अगर सुनता नहीं है, अगर मुंह खोल के सांस लेता है, तो उसके लिए हमने कुछ स्पेशल होल्डर बनाए होते हैं चिन के, जो हम बच्चों को दे देते हैं और उनको एक्सरसाइज करवाते हैं। इट इज़ वेरी सिंपल, पेशेंट की नेज़ल ब्रीदिंग स्टार्ट हो जाती है। एक और कंडीशन जो बड़ी कॉमन है हमारे बच्चों में और बड़ों में, जिसमें बच्चे कहते हैं कि हेडेक होता है और नाक में केरा गिरता रहता है, नाक बंद होता है, छींकें भी आती हैं। हमारे फेस पे 4 साइनसेस होते हैं, फ्रंटल साइनस, मैक्सिलरी साइनस, एथमोइडेड सेल्स और सेफिनाइड। आप ये शक्ल देखें ना, नाक के अंदर लेटरल वाल के अंदर ये आर्चेस होती हैं जो अल्लाह मियां ने सरफेस एरिया इंक्रीज़ करने के लिए बनाई हैं। इनके नीचे साइनसेस की ड्रेनेज होती है। जब वो ड्रेनेज ब्लॉक हो जाती है तो साइनस को प्रॉब्लम हो जाता है। उस ब्लॉक को जो ख़त्म करने के लिए अब बड़ी इनिशियल स्टेजेस पे हम पेशेंट को मैनेज करते हैं। जैसे ही पेशेंट कहता है जी मुझे केरा गिरता है या ब्लॉकेज है या सीवियर हेडेक है या नाक से पानी आता है, तो हम उसको एडवाइस करते हैं कि वो अपने नाक को साफ़ करें। नाक को साफ़ करने का साइंटिफिक मेथड ये है कि हम नोज़ो वाश को इस्तेमाल करते हैं। इसमें एक पाउडर डालते हैं जिससे नाक की सफाई होती है। सुबह शाम करने से नाक के वो रास्ते जो बंद हो जाते हैं ये खुल जाते हैं। ये बिल्कुल इनिशियल स्टेज पे थेरेपी है। इसका पैरामीटर ये है कि पेशेंट कहता है जी मेरा नाक खुला रहता है, इरिटेशन बनी है, नाक में केरा भी गिरता है, तो वो भी ख़त्म हो चुका है। अगली कंडीशन जो है कि जब आप मुंह से सांस लेते हैं तो उसके अंदर ये होता है कि हमारे लेरस के अंदर और ट्रेकिया के अंदर ख़राबी आ जाती है। नाक का काम है, जो हवा नाक से जाती है वो गर्म होती है, साफ़ होती है और उसके अंदर ह्यूमिडिफिकेशन होती है। जो मुंह से सांस लेते हैं उसमें सारी गंदक आ जाती है जो हमारे लेरस को इफ़ेक्ट करती है, जिससे बच्चों के अंदर ब्रोंकाइटिस, ट्रेकियाइटिस और लेरिंजाइटिस होता है, जिससे आवाज़ उनकी बदल भी सकती है। अगर हम सिंपल प्रिकॉशन के लिए अपने डॉक्टर के पास जाएँ, कंडीशन बताएँ और ख़ुद भी स्टडी करके जाएँ, तो बेशुमार ENT में ऐसी कंडीशन है जिससे मेडिकली ट्रीट किया जा सकता है। जैसे टॉन्सिलाइटिस है, वेरी सिंपल है। अगर आप बच्चों को ऐसी चीज़ें ना दें जिसमें आपके टॉन्सिल के अंदर इन्फ्लामेशन हो जाए, जैसे बाज़ार के खाने हैं, केचप है, और बच्चे दुकानों से स्कूल के बाद चूरन लेते हैं जिससे वो झिल्ली छिल जाती है। टॉन्सिल तो आपके बदन में एक दफ़ाई निज़ाम है। गैर ज़रूरी टॉन्सिलेक्टमी का एक ट्रेडिशन बन गया है, उसकी ज़रूरत नहीं है। कम टू अस, आई विल गिव यू सम पाउडर्स, सो आपके टॉन्सिल को स्ट्रेंथन हो जाएंगे, वो ठीक हो जाएंगे। हर टॉन्सिल को निकालने की ज़रूरत नहीं है। थैंक यू वेरी मच फॉर ऑलोडॉक। आई एम वर्किंग इन चुगताई मेडिकल सेंटर in Double D and in front of Askri 11. Thank you very much. If anything you can contact me. मैं बच्चों के वालिदैन से एक रिक्वेस्ट करता हूँ और उनको भी एडवाइस करता हूँ कि जब भी आपके कोई ऐसी अबनॉर्मल चीज़ नाक, कान, गले, हलक में, गर्दन में आए तो फौरी तौर पे डॉक्टर को रुजू करें। इनिशियल स्टेजेस पे जैसे मैंने बताया है, हर चीज़ का मेडिकल इलाज है, ज़रूरी नहीं है हर काम के सर्जरी की जाए। आप ऑलोडॉक वालों से रब्ता कायम करें, वो आपको अपॉइंटमेंट देंगे अच्छे डॉक्टर की, प्रॉपर डॉक्टर की, आपका ट्रीटमेंट हो जाएगा। थैंक यू वेरी मच।